दोस्तों आप देख सकते हैं ये कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर का बाहर का बेस, ये ऊपर का कवर और ये इसके ये प्लंजर है और ये नीचे का बेस है और ये स्प्रिंग और ये इसकी कॉइल है। और कॉइल पे लिखा होता है ये कितने वोल्ट की है, तो आप इसमें देख सकते हो, कैमरे में दिखाई देगा। 415 वोल्ट की कॉइल है और बहुत सी 220 वोल्ट में भी आती है। तो इसको हम पहले लगाते हैं इसके बेस में। और ये से कॉन्टेक्टर कचरा फिल होने के कारण आवाज़ होने लगा है, तो इसकी हमने सफाई करके और फिर से अच्छे से सफाई की है और फिर से लगा देंगे। ये कॉइल को फिट किया और फिर पहले मैं स्प्रिंग लगा देता हूँ। स्प्रिंग लगाने के बाद ये ऊपर इसका कवर लगा देंगे। देख सकते हैं दोस्तों हमने इसको बंद कर दिया है। उसके अंदर यहाँ दो स्क्रू लगते हैं, एक ये साइड है और एक साइड दोनों खुलने के कारण बहुत सी बार क्या होता है कि शॉर्ट सर्किट होने की वजह से यहाँ पर जो कॉन्टेक्टर पट्टी होती है वो चिपक जाती है, जिसके कारण भी हमारा कॉन्टेक्टर चिपका रह जाता है। तो उनको भी रिपेयर किया जा सकता है इसको खोल करके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।